अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं सब भी खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शाहनवाज आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज एक दफ़ा फिर मुनव्वर भाई के जानवरों के पास आए हैं। वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब का चैनल वाजिद अली गॉट फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। हमारा फेसबुक का पेज वाजिद अली गॉट फार्म और बकरी फार्म साहिवाल के नाम से एक ग्रुप बनाया हुआ है, उसे भी ज्वाइन करें। और एक वाजिद अली गॉट फार्म के नाम से पेज बनाया हुआ है, एक ग्रुप बनाया हुआ है, और बकरी फार्म साहिवाल के नाम से एक ग्रुप बनाया हुआ है, उन्हें भी फॉलो करें, ज्वाइन करें। बाकी इंशाल्लाह आप तक अच्छे खूबसूरत जानवरों की वीडियो इंशाल्लाह आती रहेगी। तो वीडियो करते हैं जी स्टार्ट। मुनव्वर भाई से पूछते हैं जी कौन कौन से जानवर सेल करने हैं, उनकी लेते हैं डिटेल और उनके रेट्स भी जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुनव्वर भाई, क्या हाल चाल है। अल्लाह का शुक्र, तबीयत सब ठीक है। अच्छा, सर्दियों में क्या खुराक दे रहे हैं। ये मक्की जो निकाल लेते हैं उसके बाद ये नीचे जो पड़ी रहती है वो खिलाते हैं, इसके बाद कीकर वगैरह। ठीक हो गया। अच्छा जी, कितने जानवर दिखाएंगे आज आप हमें। 15 से 20 जानवर माशाल्लाह। रेवड़ काफ़ी ज़्यादा है इस वक्त। तादाद कितनी है जानवरों की। 85 तकरीबन है। ठीक हो गया। अच्छा जी, ठीक हो गया। 85 जानवर हैं जी मुनव्वर भाई के। ठीक है जी, वीडियो बनाते हैं कि 15-20 जानवर बोल रहे हैं, हम दिखाएंगे। अच्छा, ये जो नंबर 1 पर आपने पकड़ी हुई है इसकी क्या डिटेल है। सौदा खाली का होगा। ठीक हो गया। मुँह से 4 दांत है, क्रॉस गारंटी ना ले। हाँ, लेकिन सौदा खाली का है। आपके सामने क्रॉस हुई है जी, बिल्कुल। ठीक हो गया। दूसरी साइड करें इसकी। ये जी चेक कर लें माशाल्लाह, हाइट लेंथ कलर प्रिंट और फेस वगैरह आपके सामने है, ये चेक कर सकते हैं जी। बाकी कानों की लेंथ हर चीज़ आपको दिखा दी है। मुनव्वर भाई क्या रेट कर रहे हैं इसका। रेट जो मर्जी करो ना, 60,000 की। 60,000 की प्यार मोहब्बत हो जाएगी, जरूर हो जाएगी। ठीक है जी, प्यार मोहब्बत भी हो जाएगी। ये चीज़ आपने देख ली है। ठीक है, नंबर 1 पर आपको दिखा रहे हैं अंबरसरी बीतल में। क्वालिटी वाले जानवर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये बात नहीं है कि ना आपकी चीज़ अच्छी है माशाल्लाह, ये डाउट नहीं है इसमें। बाकी हाइट लेंथ सामने ऑडियंस के वो देख रहे हैं। रेट का जो भी है आप मुनव्वर भाई से बात करेंगे। मुनव्वर भाई सबसे पहले अपना नंबर जो है ना, फर्स्ट 0311 7194 101 0311 7194 101। व्हाट्सअप भी इसी पर है, कॉल भी इसी पर है। इसको छोड़ दें और अगला जानवर ले आए, क्योंकि आपने ज़्यादा जानवर दिखाने हैं तो इसलिए जो है ना टाइम की बचत भी करते हैं माशाल्लाह। नंबर 2 पर एक और ब्लैक डब्बे में कलर प्रिंट पांडा में आता है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है, चेक कर सकते हैं। मुनव्वर भाई इसका क्या सीन है। ये भी 4 दांत है, 2.5 महीने की गारंटी ना क्रॉस है। 2.5 महीने की गारंटी शुदा है। चीज़ आपके सामने है जी। मुंह से 4 दांत है, 2.5 महीने की गारंटी शुदा है। इसकी गारंटी होगी, खाली हुई तो वो आपकी है। हाँ, क्योंकि मुनव्वर भाई बात जो करते हैं वो करते तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो कोई इनका जो है ना कंप्लेन नहीं आई। बाकी हाँ, बाकी जो है ना कोई हो तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं जी, क्योंककि मैं इनकी वीडियो बनाता हूँ, आप मुझे बता सकते हैं। मुनव्वर भाई जी भाई, क्या रेट करेंगे इसका। में लोग तो 80-85 मांगने, लेकिन आप 65,000 मांगने। 65,000 प्यार मोहब्बत हो जाएगी, जरूर हो जाएगी, गुंजाइश हो जाएगी। ये शहर में भाई थोड़े सब्सक्राइब ना जरूर होती। चले ठीक है, बड़ी मेहरबानी मुनव्वर भाई। अगला जानवर लेकर आएँ, छोड़ दें इसको जी। ये चेक कर लें जी, ये भी 4 दांत में है, गारंटी शुदा है ये भी। ठीक है जी मुनव्वर भाई, जी भाई इसका क्या सीन है। ये 4 दांत दे, 1 महीने क्रॉस है, लेकिन सौदा खाली जा करना। देखो ना फेस। ठीक हो गया जी, ब्राउन आइज है इसकी जी। 4 दांत है, 1 महीने की क्रॉस है, सौदा खाली का होगा। मुनव्वर भाई क्या रेट करेंगे। रेट 45-50 लेकिन 40,000 की, इसमें भी गुंजाइश हो जाएगी। ठीक हो गया। दूसरी साइड करें जी। ये इसका दूसरा है प्रिंट है, दूसरी साइड का जी। ठीक है माशाल्लाह। छोड़ दें, अगला जानवर लेकर आए। थोड़ी सी जल्दी करें ना, क्योंकि जानवर काफ़ी ज़्यादा हैं आपके। और ये है जी नंबर 4 पर है माशाल्लाह, ये भी ब्लैक डब्बे में है। इसका क्या सीन है मुनव्वर भाई। ये भी 4 दांत है, 1 महीने क्रॉस है, सौदा खाली का होगा। 4 दांत में है। ठीक हो गया जी, 1 महीने की क्रॉस है, सौदा खाली का है। ज़्यादातर आपके पास 4 दांत में ही है। 4 दांत में। क्या रेट करेंगे इसका। फाइनल 55,000। इसमें गुंजाइश नहीं, थोड़ी बहुत कर लेंगे। ये चेक कर लें जी, ये होगी नंबर 4 पर। जाने दे। ये देख लें जी, ठीक हो गया। काला डबाई प्रिंट दिखाएंगे सारा। नागरे में नहीं है कोई।
एक दो हैं। चलें ठीक है, ज्यादातर जो है अंबरसरी बीतल वाला ही है। जी जी, ब्लैक डब्बे में बड़ी ब्राउन की फरमाइश होती है ना, काला डब्बा फ्रेंड जी। ठीक हो गया। अच्छा ये जी ब्राउन आइज है, चेक कर लें। बाकी इसके कानों की लेंथ वगैरह आप देख सकते हैं। मुंह से क्या है दो दांत, ये 2 दांत में है, क्रॉस वगैरह नहीं हुई है। क्रॉस करवानी 4 दांत करवानी, 4 दांत में करवानी है क्रॉस। अच्छा जी, रेट क्या करेंगे मुनव्वर भाई? रेट जो मर्जी, लेकिन 40,000। 40,000, कोई गुंजाइश? 1002 की होगी और मजीद कर लेंगे। चले, नंबर अपना एक दफ़ा दोबारा शेयर करें। 0311 71 94 101। अगला जानवर लेकर आए जी, ये चेक कर लें माशाल्लाह जी। जी मुनव्वर भाई, जी शानवाज भाई, इसका क्या सीन है जी? ये मुंह चुक खीरी है, लेकिन 2.5 महीने क्रॉस है, विच ब्रीडर ना क्रॉस होगी, सानू पता नहीं लगा। अच्छा अच्छा, पता नहीं चला, 2.5 महीने क्रॉस है। लेकिन खीरी आप क्रॉस करवाते नहीं है ज्यादातर। 4 दांत करवाने। ठीक हो गया। ये रेवड़ में माशाल्लाह हाइट लेंथ देख लो कितना कर गई माशाल्लाह, खीरी में भी अच्छी काफी हाइट लेंथ है इसकी जी। रेट क्या करेंगे? रेट है मुनासिब 60,000। अच्छा ये गारंटी शुदा है 2.5 महीने की, खाली हो साडी। ठीक हो गया जी। 60,000 क्या मोहब्बत होगी? 1002 दी कार लवांगे। चीज देखो ना शानवाज भाई, गब्बन भी है गारंटी नाल, चीज अच्छी है माशाल्लाह, कलर प्रिंट भी सही है, हेल्दी है माशाल्लाह। असल पर आग जदी अगले लाख मांगे देना। ठीक हो गया। अच्छा आपने क्या मांगा? 60,000 और गुंजाइश हो जैसे। ठीक हो गया, जाने दे इसको जी। ये चेक कर लें जी मुनव्वर भाई। जी शानवाज भाई, क्या सीन है इसका? 4 दांत दे, एक मन क्रॉस से सौदा खाली दा करना है। सौदा खाली का होगा जी। हाइट लेंथ भी आपके सामने है। कैसा चीज अल्लाह का शौक, फेस वगैरह इसका जी है फुल ब्लैक में है माशाल्लाह, और शाइनिंग वाली है, खूबसूरत चीज़ है और हेल्दी है। दूसरी साइड में कोई है डब वगैरह के नहीं? फुल ब्लैक है, थोड़े पुष्ट है, सिर्फ ये दुम थोड़ी सी जो है ना वाइट हल्की सी, वो भी माइनर सी है। अच्छा क्या रेट कर रहे हैं इसका? रेट बाहर रेवड़े लाख सवा कर देने, 65,000। प्यार मोहब्बत हो जैसी जरूर हो जैसे। ठीक हो गया जी। ये चेक कर लें, बाकी मजीद गुंजाइश हो जाएगी। इकट्ठी का भी रेट मुनव्वर भाई से लेंगे, 5 कोई ले या 10 ले, उनका क्या रेट होगा? लेकिन सौदा बनाया बनता है। ठीक हो गया। बाकी इकट्ठा रेट भी लेते हैं माशाल्लाह। हाइट लेंथ आप देख सकते हैं जी पटकी। ठीक हो गया जी। ये चेक कर लें जी मुनव्वर भाई, इसका क्या सीन है? 4 दांत एक मां दी क्रॉस सौदा खाली, समझ सारी क्रॉस है, जेडी कंफ्यूज है, सौदा खाली दा करना है। ठीक है जी, इसका नहीं पता है, नहीं पता जी, गारंटी देनी है। गारंटी देंगे, लेकिन वो सौदा खाली का होगा। जो कंफर्म हो जाती है वो आप उसकी गारंटी देते हैं। होती है 28 तो टप जावे ता। ठीक हो गया, 2.5 से या अच्छा ठीक हो गया। अच्छा इसका रेट क्या कर रहे हैं? रेट 50 प्यार मोहब्बत हो जाएगी। 4 दांत में है, 1 महीने की क्रॉस है। ठीक हो गया जी। ये चेक कर लें, इसका फेस वगैरह ठीक है, जाने दे इसको, जाने दे। ये चेक कर लें माशाल्लाह। बाकी रेट सुनकर घबरा ना गया करें, रब्ता करें, कॉल करें। डील होती है, बंदा जब कॉल करता है ना तो सारा कुछ हो जाता है, लेकिन घबराना नहीं है। अच्छा मुनव्वर भाई, क्या सीन है इसका? ये भी 4 दांत दे, ठीक है, क्रॉस नहीं हुई। अच्छा इसका क्या रेट करेंगे? 45,000 फाइनल 42,000 की हो जाएगी। ये चेक कर लें जी, ब्लैक डब्बे में, ज़्यादातर ब्लैक डब्बे में ही है चीज़ें। अल्लाह देखो ना भाई, शौक पूरा उससे। बाकी हाइट लेंथ बिल्कुल ठीक है जी, जाने दे। ठीक है जी मुनव्वर भाई, इसका क्या सीन है? ये 6 दांत है, 1 दांत उनका डेसू, लेकिन गारंटी फ्रेश 4 दांत है। ये 4 दांत है। ठीक हो गया जी मुनव्वर भाई। इसकी क्या डिटेल है? पहली क्रॉस शानवाज भाई नहीं कराई। ठीक है, मुंह से 4 दांत है। 4 दांत, क्रॉस अभी नहीं करवाई। 6 दांत करानी, 6 दांत में करवा लेंगे। देखो ना भाई, ठीक हो गया। पूरा करो। अल्लाह देखो ना, जेडी चीज़ां भाई शौक पूरा सौदा होवे ना, चीज़ां चंगियां ना। ठीक है मुनव्वर भाई जी, रेट क्या कर रहे हैं? रेट 60 प्यार मोहब्बत करके जरूर करांगे। शानवाज तुम क्या है, थोड़े सब्सक्राइबर है ना, उन्होंने ना जरूर करांगे। ठीक हो गया जी। ये ब्लैक डब्बे में एक और चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। ठीक हो गया, जाने दे इसको। बाकी इकट्ठी का भी रेट लेते हैं, जो इकट्ठी हैं उनका क्या सीन है वो भी इंशाल्लाह आप करते हैं इनसे बात। जी मुनव्वर भाई, इसका क्या सीन है? 6 दांत दे, 2.5 से 3 महीने का गारंटी शुदा है। ठीक हो गया, इसकी जी गारंटी है। बाकी हाइट लेंथ आप चेक कर सकते हैं। फर्स्ट टाइमर है ये? फर्स्ट टाइमर में काफ़ी ज़्यादा हाइट है माशाल्लाह पाठ में। ठीक है, और रेट क्या करेंगे इसका? रेट में जो मर्जी करो, 75,000 75,000 की। प्यार मोहब्बत करके बिल्कुल जरूर 75,000 मांगने। ठीक है, बाकी गुंजाइश हो जाएगी। नंबर एक दफ़ा बताएं। 0311 71 94 101। व्हाट्सअप भी इसी पर है, कॉल भी यही है। ठीक है, इस पर रब्ता कर सकते हैं जी मुनव्वर भाई, लास्ट में ये बच्चा दिखा रहे हैं। बड़े बिरामा की फरमाइश है, मुनव्वर भाई अपने घर दिया बकरियों का बच्चा दिखाओ। ठीक है, ये आपके घर की बकरियों का है माशाल्लाह। इसकी एज क्या है?
5 महीने है माशाल्लाह जी। ये इसका फेस वगैरह चेक कर लें, चिपटे सींग है जी बिल्कुल, ये चेक करें। हमारे शान में पाऊआ दसने अपन दसने में 2028 ना गलत बयानी अपन नहीं करने। इस साइड में करें, थोड़ा सा रोशनी वाली साइड में। ठीक हो गया। तो मुनव्वर भाई इसका क्या रेट करेंगे? रेट काल पे करेंगे, काल पर होगा, बताएंगे नहीं? कोई आइडिया थोड़ा सा होगा? भाई काल की तो जरूर दसांगे। चलें ठीक है, ये जो भाई काल करेंगे ठीक है, ये रेट जो है ना फ़ोन पर होगा लास्ट में। ये जो बच्चा दिखा रहे हैं माशाल्लाह, जाने दिए इसको। ये आज आपको मुनव्वर भाई की बकरियां दिखाई हैं माशाल्लाह। बाकी मुनव्वर भाई इधर आगे आए ना। अच्छा, आपने टोटल कितने दिखा दिए हैं? तकरीबन 16-17 जानवर। 16-17 हैं। अच्छा, कोई इनमें से 5 या 10 ले? 5 लेगा बंदा तो क्या रेट करेंगे पुट्ठे के हिसाब से, और कोई 10 लेगा? बना हुई है गारंटी वाली को ऊपर नीचे। ठीक है, बड़ियां ले ना वो मिल सकता 55-55 हज़ार। बड़ी जो पट्टे हैं, बड़ी पट्टे हैं वो 55-55 हज़ार के, उसमें गुंजाइश हो जाएगी? 1002 दी उससे। ठीक है, 1002 की हो जाएगी। और जो थोड़ी सी छोटी हैं वो 45। वो जो बड़ी होंगी वो कन्फर्म गब्बन जो है गारंटी नाल। अच्छा, वो गब्बन वाली 55-55 हज़ार के हिसाब से पुट्ठे के हिसाब से देंगे। और जो छोटी होंगी वो 45 हज़ार के हिसाब। एक दो का तो वो रेट बताया हुआ ना, अप डाउन है सबके, तो वो बताया हुआ है। ठीक है जी, ये मुनव्वर भाई थे, उनके आज आपको जानवर दिखाए हैं। तो काफ़ी दूर निकले हुए थे, तो मैं इधर आकर इनकी ये जो वीडियो बनाई है। तो इसी के साथ शाहनवाज़ को दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे जी। अल्लाह हाफिज़।